आज मैं दिखूंगा ये 50 रुपए नोट पे लगे डस्ट को क्या एक वॉशिंग मशीन इसे क्लीन कर सकती है। कपड़े वॉश करना इसके लिए बहुत आसान है, पर क्या इस नोट को वॉश कर पाएगा? नोट को इसके अंदर डाल देता हूँ और थोड़ा सा ऐड कर देता हूँ सर्फ और कर देता हूँ इसको पावर ऑन और इसे प्रोग्राम 10 में सेलेक्ट कर देता हूँ और इसे वॉश करने वाला हूँ एक्सप्रेस मोड में। तो इसे एक्सप्रेस मोड भी सेलेक्ट कर देता हूँ, जो कि मुझे टाइम मिल चुका है 30 मिनट्स, जो कि कंप्लीट वॉश होने में लगेगा। जब तक ये वॉश हो रहा है तब तक आप वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देना चैनल। फाइनली हमारा 30 मिनट्स कंप्लीट हो चुका है। चलो देखते हैं हमारा नोट क्लीन हुआ है कि नहीं। फाइनली आप देख सकते हो कितना साफ हो चुका है ये नोट।